As you know, ke, in Pakistan, there is this trend that sare jo hai na, ya to engineers or doctors bante hain. Lekin, when I came across this department, Institute of Biochemistry and Biotechnology, I came to know that research-oriented field hai, biotechnology. And isme different diversified subjects jo na padhne ko milenge. And I have literally enjoyed working in the lab because it was highly research oriented and it gave me quite some experience. Pakistan ke jo educational system mein aur jo United States ka educational system mein isme kafi difference laga tha mujhe kyunki wahan pe mujhe research based opportunities zyada mili thi maine wahan pe jo na research papers jo na I learned how to write research papers aur when I returned then I you know got this news ke one of my research papers has been published and since then tab se hi jo na main phir kafi yani I think I have around 9 to 10 publications till now aur ab bhi jo na ye wala kaam jari hai. I think यहाँ पे एक तो ये कि students को वो different platforms available नहीं हैं जिनके through जो है ना वो proper research conduct कर सकते हैं और दूसरी बात ये कि उनको वो resources available नहीं हैं जिसके through जो है ना वो search कर सकते हैं लेकिन एक ऐसी strategy भी होती है जिसके through जो है ना वो without having those resources वो research कर सकते हैं लेकिन I think कि teachers और professors जो है ना उनको इस तरह की special training provide कर सकते हैं कि वो किस तरह for example किस तरह research papers जो है ना वो लिख सकते हैं और अपनी ज़्यादा यानी कि publications कर सकते हैं even during BS honors के level में तो ओके वहाँ पे एक्चुअली बिकॉज डिफरेंट रिसोर्सेज होते हैं जिनके थ्रू जो है ना आप अपनी सारी अपने सेमेस्टर को जो है ना कंप्लीट करते हैं तो उसमें यानी क्रैमिंग बेस्ड जो है ना उनका सिस्टम बिल्कुल भी नहीं है और उसमें आपने डिफरेंसेस जो है ना मैक्सिमम इंक्लूड करने होते हैं और फिर वो एक बिल्कुल जो है ना डिफरेंट सिस्टम ऑफ एजुकेशन है वहाँ का तो आई थिंक इट गेव मी अ लॉट ऑफ एक्सपोजर एंड इट वॉज लाइक अ वंडरफुल एक्सपीरियंस. I came up with an idea and it was ke because here pe when I joined Institute of Biochemistry and Biotechnology I mean students wo ye hamesha campaign karte the ke yahan pe jo hai na biotechnology ka scope nahi hai Pakistan mein to phir I thought ke agar scope banana hai to wo kaun banayega it's us who is going to do that so I came up with this idea ke MABCOS jo hai na ek company banegi aur isko jo hai na इसके दो जो ना ऑब्जेक्टिव्स होंगे जिसमें फर्स्ट ये होगा कि हम जितने भी यानी कि चैलेंजेस जो इंडस्ट्रियलिस्ट जो फेस कर रहे हैं उनको जो ना हेल्प करेंगे उनको कंसल्टेंसी प्रोवाइड करेंगे और जो सेकंड है वो हम बायो एंटरप्रेन्योरशिप जो है ना प्रोवाइड करेंगे वो स्पेसिफिकली स्टूडेंट्स के लिए होगी सो दैट दे कैन कम अप विद मैक्सिमम स्टार्टअप्स. इसमें सारे ही यानी सस्टेनेबल प्रोजेक्ट्स आते हैं इसमें हम स्टूडेंट्स को ये भी हेल्प कर रहे हैं आजकल के वो डिफरेंट ग्रांट्स के लिए जो ना किस तरह अप्लाई करेंगे जो कि स्पेसिफिकली साइंटिफिक ग्रांट्स हैं और थ्रू दोज ग्रांट्स वो अपने यानी के वेंचर्स स्टार्ट कर सकते हैं जो प्योरली साइंटिफिक होंगे और उसके थ्रू दे गन गेट यू नो अचीव सक्सेस दे नॉट गन लाइक वर्क अंडर सम यू नो स्ट्रिक्ट बॉस बट दैट इज़ गोइंग टू बी समथिंग. When I returned from the States, because I had like a few months before I rejoined my department, so I did not like waste my time, but I did internship at Pakistan Council of Scientific and Industrial Research Center. So over there, I under the supervision of Ma'am Naseem Zahra, I started writing more publications after conducting research. तो उस वक्त जो है ना मुझे एक ये बहुत यानी एक वंडरफुल अपॉर्चुनिटी थी मेरे लिए ये एडिशनल लेकिन ऑब्वियसली तब यूएस का इम्पैक्ट भी था
कि जो है ना मैंने वहाँ से इस तरह पूरा सेमेस्टर कंप्लीट किया सक्सेसफुली. तो वहाँ पे मैंने जो है ना फूड पे रिसर्च की थी कि उसमें जितने एफ्लाटॉक्सिन्स जो है ना प्रेजेंट होते हैं तो उनको कैसे डिटेक्ट करते हैं. और फिर मैंने एक TLC जो है ना डेवलपमेंट यानी बेस्ड वो की थी, एक टेक्नोलॉजी जो है ना यानी कि डेवलप की थी. स्टूडेंट्स जो वहाँ के हैं और जो यहाँ के स्टूडेंट्स हैं उनके बिहेवियर में काफ़ी डिफरेंस है टुवर्ड्स एजुकेशन और टुवर्ड्स देयर फैमिलीज़. काफ़ी यानी कि ह्यूज डिफरेंस है कल्चरल भी. लेकिन मैंने जो नोट किया था कि वो बहुत पंक्चुअल है और दूसरा ये कि टाइम मैनेजमेंट का बहुत ख्याल करते हैं वो, अनलाइक यहाँ. और यहाँ पर हम काफ़ी लेज़ी हो जाते हैं लेकिन वहाँ पर ऐसा नहीं है. उन्होंने वक्त पर जो ना अपनी सारी चीज़ें कम्प्लीट करनी होती हैं और जब उनका जो ना फ़न का टाइम आएगा तब वो फ़न ही करेंगे. अगर वीकेंड्स हैं तो दे गोना एंजॉय दैट. और फिर ये भी कि ड्यूरिंग द क्लास वो बहुत अटेंटिव होते हैं और सारा लेक्चर बहुत ध्यान से सुनते हैं विदाउट एनी डिस्टर्बेंस. लेकिन जो है ना यहाँ पे थोड़ा सा यानी मैं देखती हूँ नोट करती हूँ कि जो है ना यहाँ पे स्टूडेंट्स का थोड़ा सा बिहेवियर डिफरेंट है. लेकिन ये कि इम्प्रूवमेंट जो है ना देर इज़ ऑलवेज स्पेस फॉर इम्प्रूवमेंट.